today we learn L-O-N-G, long, S-O-U-N-D, sound, O-F, of, E, long sound of E। आज हम लोग क्या करेंगे? लॉन्ग साउंड ऑफ ई। ई के जैसे ई के अपन लॉन्ग साउंड वाले मीनिंग्स करेंगे। प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने वोवल्स किए थे, वोवल साउंड के मीनिंग्स किए थे, उनके क्वेश्चन आंसर किए थे। आज हम करेंगे लॉन्ग साउंड ऑफ ई। आपको राइट डाउन करना विथ मी, नीट एंड क्लीन राइटिंग। यस, स्टार्ट नाउ। ओपन योर नोटबुक। यस, स्टार्ट नाउ। Yes. Next है F double E, feel, F double E, feel. Yes, में ये E लॉन्ग साउंड मतलब मीनिंग्स के टू ई आते हैं, वो वाले मीनिंग्स करवाती हूँ। जिस मीनिंग में टू मीनिंग्स ई आते हैं उनका साउंड कैसे होता है। यस, देखो E सॉरी S double E, C, F double E, feel. नेक्स्ट है P double E L, P double L सॉरी P double E L, feel, P double E L, feel. नेक्स्ट है B double E B, B double E B. Yes, S double E C, F double E P, P double E P, B double E B. B means पता है सबको B means क्या था? यस, मधुमक्खी। नेक्स्ट लिखो F double E L, F double E L, feel, feel means महसूस करना। ये देखो F double E feel means अलग होता है और F double E L feel, यस, F double E L feel. नेक्स्ट है W double E P, whip, W double E P, whip. नेक्स्ट है W double E D, vid, W double E D, vid, W double E P, whip और W double E D, vid. नेक्स्ट है J double E P, यस, J double E P, जिप। जिप मीन्स क्या होता है आपको पता है? गाड़ी होती है। यस, J double E P, जिप। जिप मीन्स जिप भी होती है। यस, नेक्स्ट है यस बच्चों, जैसे मैंने वन लाइन गैप करके लिखा, आपको वैसे लिखना और जिस लाइन में लिखा है, जैसे F को 3 लाइन में, E को 2 लाइन में और L को 3 लाइन में, वैसे ही आप लोगों को राइट डाउन करना है नीट एंड क्लीन राइटिंग में। यस, और जैसे मैं गैप कर रही हूँ, ये एक लिखने के बाद थोड़ा सा गैप किया, फिर लिखा, इधर भी थोड़ा सा गैप करना, फिर लिखना है। आपको सुंदर सुंदर राइटिंग में लिखना है ना? वेरी गुड। नेक्स्ट है S T double E P, S T double E P, step, S T double E P, step. नेक्स्ट है S double E D, sit, S double E D, sit, S double E D, sit. नेक्स्ट है T H R double E, यस, T H R double E क्या होता है? सबको पता है? आपको काउंटिंग बोलते हैं ना? यस, T H R double E, tree, T H R double E, tree. नेक्स्ट है M double E T, M double E T, meat, M double E T, meat. नेक्स्ट है
गुड। अब यही आपको एज वर्ब भी वापस रिपीट करना है। ओके, नीट एंड क्लीन राइटिंग में वर्क करना है। ओके, थैंक यू।